सारे टीममेट्स मर चुके हैं, लेकिन सामने वाले बंदों के अंदर इतना हिम्मत नहीं है कि वो मेरे ऊपर रश कर सके, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर वो रश करेंगे तो उनमें से कोई नहीं बचेगा। और हाँ, इस सिचुएशन को इस सॉन्ग के साथ फील करना। अरे अरे बढ़िया, अरे को दिखाया ज्यादा डैमेज है। चल चल चल, अरे बढ़िया है।